दोस्तों, ये तस्वीर बिहार के दरभंगा से आया है। ये तस्वीर दिल दहला देने वाला है। ये तस्वीर दिल को झकझोर कर देने वाली है कि आखिर एक तरफ बाढ़ ने अपना कहर और तबाही मचाया तो लोगों के घर उजड़ गए, जब दूसरी तरफ लोग सड़क पर या ऊंचे स्थानों पर शरण लेना शुरू किया तो वहाँ भी खुले आसमान के नीचे इन्हें मजबूरी में अपनी ज़िंदगी बिताना पड़ रहा है। लेकिन अब ऐसे में लोग पलायन इसलिए कर रहे हैं, लोग इसलिए ऊंचे स्थानों को छोड़कर अपने रिश्तेदारों के पास जाना शुरू कर दिए हैं, अपने दूर के रिश्तेदार, अपने सगे संबंधी के पास इसलिए जाना शुरू कर दिए हैं क्योंकि अब इन्हें यहाँ कोई सुविधा नहीं मिल रहा है। इन्हें सब कुछ मिल रहा है लेकिन पीने के पानी नहीं मिल रहा है। पानी के लिए आज भी तरस रहे हैं।